अच्छा, क्या किलो है? 1000 रुपये किलो। अंदर से पता कर, पता नहीं हमारे क्या किलो है, हम तो पकाने वाले हैं। सारे 12 साल रहते हैं। ज़बरदस्त बनाया चाचा, ये पूरा शहर बना दिया। बलूची टिक्के की तरह। अब इसमें टमाटर मिलाएंगे। तुम्हारा चाय में जैक्सन मार्केट की मशहूर कढ़ाई, वो सामने पुलाव बन रहा है। आज हम सुबह सुबह आ गए हैं, इनका पुलाव चेक करेंगे। अभी तकरीबन कोई 20-25 मिनट बाकी हैं इसमें, स्टिल पक रहे। चलें देखते हैं। और ये वापस वही कढ़ाई। ये मेरे ख्याल में जो उसमें बनता है अगवानी, ये जो पुलाव है उसमें जो गोश्त डलता है, ये उसका मेरे ख्याल में गोश्त है। ये वही कढ़ाई। टमाटर जो पक रहे थे मेरे ख्याल में, उसको ये अपना देंगे इसमें। बोटी बनती है यहाँ पे, भगवानी बोटी, उसके लिए वो है जो मीठी वगैरह बना रहे हैं। रायता गया इसके अंदर। कुछ डिफरेंट सा बन रहा है। पुलाव भी तकरीबन कह रहे हैं 11:15 तक रेडी होगा। अभी 9:45 बज रहे हैं यहाँ पे। कढ़ाई भी तकरीबन हो गई है। कुछ अलग सी है। जो टमाटर है,